सीजन चेंजेस होने की वजह से बहुत सारी लोगों को इस समय में कॉमन कोल्ड, सोर थ्रोट, रनी नोज, कफ ये सारी प्रॉब्लम का सामना करनी पड़ती है एंड दिस स्मॉल इश्यूज बिकम ए पेन फॉर ए वीक and hampering your daily productivity. But don't worry, in this video I am sharing with you simple 2-step आयुर्वेदिक रूटीन जिसे कंटिन्यू फॉलो करने से आपको 2 दिन के अंदर अंदर ये सारी प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाएगा without taking a single medicine. So now let's quickly get into the video. And if you see the face very first time, check out all the videos link below. I know you gonna love them. If you do, subscribe to the channel and follow me on socials right there. Especially on Instagram. I am super active on there. In the morning when you are up and fresh, this is the best time to do step 1. This is a medicinal drink to tap the root cause all the cough related issue. एक पैन में 1 ग्लास जितना पानी डालो एंड लो फ्लेम रखो। अब हम इसमें ऐड करेंगे तुलसी लीव्स, बे लीफ, जिंजर, टर्मरिक एंड ब्लैक पेपर। आप पैन को कवर करके छोड़ दीजिए 10 to 20 मिनट्स। आफ्टर 10 to 20 मिनट्स टर्न ऑफ द गैस। अब इसमें लेमन जूस एंड हनी ऐड करेंगे। ये बन के रेडी है हमारी मेडिसिनल ड्रिंक। ये एंटीबायोटिक से काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है क्योंकि ये मेडिसिनल ड्रिंक टैप द रूट कॉज जो कि एंटीबायोटिक नहीं कर सकता। सो डोंट वेस्ट योर मनी ऑन दोज एंटीबायोटिक्स। इस ड्रिंक का मैक्सिमम फ़ायदा लेने के लिए गर्मा गर्म सिप बाय सिप पियो। इसको पीने के बाद आपके गले में थोड़ी सी गर्माहट फील होगी जो आपके कफ को क्योर करेगा। बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए इसको पीने के बाद 1 आवर तक कुछ भी ना खाएं। रात को घर आने के बाद फ्रेश होकर डिनर कर लीजिए। यही बेस्ट टाइम होता है हमारी स्टेप 2 करने का, व्हिच इज़ अप्लाइंग दिस मिराकल ऑयल। एक बोल में थोड़ी सी मस्टर्ड ऑयल लो एंड इसमें काला जीरे एंड कुछ लहसुन के डाल दो एंड 30 सेकेंड टू 1 मिनट मीडियम फ्लेम में इसको गर्म करो। ये बन गया है हमारी मिराकल ऑयल। ये एक एज ओल्ड फार्मूला है जो कि बहुत ही इफेक्टिवली काम करता है आपके कॉमन कोल्ड एंड सोर थ्रोट के ऊपर। नाउ इसको कहाँ पे और किस तरीके से अप्लाई करें, लेट मी टेल यू। इस गरम ऑयल को लेके अपनी क्लीन फीट के नीचे अच्छे से मसाज करो जब तक ना अपनी हैंड एंड फीट फ्रैक्शन होके थोड़ी सी गर्माहट फील ना हो। देन सेम टेक्निक से आपकी हैंड पे, नेक पे, चेस्ट पे मसाज करो सो इट कैन डायरेक्टली टैप द इफेक्टेड एरिया। ये इतना स्ट्रॉन्ग है, अगर आप एक दिन इसे यूज़ कर लिया तो नेक्स्ट डे आप देखोगे आपकी 50 to 70% प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। एंड लास्ट में थोड़ी सी बोरोलिन लेके नाक के अंदर इस तरीके से अप्लाई करो। आई नो ये देखने में और सुनने में बहुत ही अजीब लगता है पर ये हाईली इफेक्टिव है रनी नोज एंड स्टफी नोज को ठीक करने के लिए। सो दैट्स कंप्लीट आवर 2-step आयुर्वेदिक रूटीन। आप थोड़ी टिप्स सुन लो। When I'm lying, boy, got your body on my mind. You make my heart beat faster. I'll be a sweet disaster. You make my heart beat faster. I'll be a sweet disaster. I go for the summer. अगर आप मेरी बताए गए तरीके से इस रूटीन को फॉलो करते हो तो मैं गारंटी देती हूँ सिर्फ 2 दिन के अंदर अंदर आपकी 90% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। I can assure you that for my personal experience. Alright guys, that was done for today's video. I really hope आपको ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल लगी हो and like this video, it really counts my efforts. I'll see the next video. Bye.